अरे फुल्की ये तो टूट ही नहीं रहा। ठीक है बंटी, रुको मैं आग लगा देती हूँ। अरे बाप रे। अरे चलो देखती हूँ, लगता है सारा पटाखा फूट गया। अरे बंटी तुम इसी में गिरा गया था। फुल्की कुत्ती कहीं के भाग के गेट बंद कर देती है। अरे बंटी मुझे लगा तुम भी बाहर चले आए हो। चुप मुस्कान को औलाद, मुस्कान की तरह तू भी मेरा जान ले लेगी। चल अब ये पूरा पटाखा साफ कर। कुत्ती कहीं के आज तो तू मुझे चांद के पार पहुंचा देती। अरे फुल्की ये ले पन्नी, किसमें से निमन पन्नी का अलगे छात, मुझे सब्जी बेचने जाना है। दोस्तों वीडियो को लाइक, अगला पार्ट के लिए सब्सक्राइब कर लो।